सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल स्पर्ट्स पंसल ब्लॉग्स। सो आज मैं आया हूँ आपकी एक प्रॉब्लम के साथ। प्रॉब्लम नहीं, बेसिकली वो आपके लिए एक सॉल्यूशन है। आप देखते होंगे कि जो चार्जिंग केबल है वो यहाँ से ब्रेक हो जाती है, जो एंडिंग पॉइंट से काफ़ी रीजंस की वजह से मुड़ जाती है, तो चार्जिंग जो होने में डिस्कनेक्ट हो जाती है। हमें फिर कुछ ना कुछ इसे सेटिंग वेटिंग करके इधर तो चार्ज करना पड़ता है। इसके लिए आज एक सॉल्यूशन है, मैं लाया हूँ। तो ये है चार्जिंग केबल प्रोटेक्टर। काफ़ी मुझे यूज़फुल लगा ये, मैंने इसे यूज़ किया है। ये देखो, अपनी एक चार्जिंग केबल में मैंने इसे यूज़ किया है। हम इसे एक एंडिंग पॉइंट पर यहाँ यूज़ कर सकते हैं, एक एंडिंग पॉइंट पर यहाँ यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि यह काफ़ी सॉलिड है। हमारी जो केबल है मुड़ने की कोई चांसेस नहीं है, तो ख़राब होने की भी कोई चांसेस नहीं है। इससे हमारी जो केबल है लॉन्ग टर्म तक बिल्कुल अच्छे से वर्क करने वाली है, कोई ब्रेकेज नहीं आएगी एंडिंग पॉइंट्स पर। तो मैं आपको यूज़ करके दिखाता हूँ। जैसे कि हमारा एक चार्जर है, हमें यहाँ पर भी इसको यूज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी, और इसकी USB केबल की यहाँ पर यूज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी। सो आपको इसको खोल के दिखाता हूँ। ये कोई बेसिकली मार्केट में चार्जिंग केबल प्रोटेक्टर के नेम से मिल जाता है, और इसका जो कॉस्ट है अप्रॉक्स 30 to 40 रुपीज़ होगा। जिसमें कि इसको आपको खोल के दिखा देता हूँ। इसको खोलते हैं तो इसको कुछ खोल लिया। इसमें आपको ये 4 तरीके के में देखने को मिल जाते हैं, कोई से भी कलर आपको मिल जाते हैं। तो हमें तो एक केबल में 2 यूज़ करने हैं। सो हम को ले लेते हैं ब्लू, जो कि मेरा फेवरेट कलर है। सो इसे लेते हैं, और इसमें अपने चार्जर में यूज़ करने वाला हूँ। चार्जर नहीं, बेसिकली USB केबल में। सो आपको लगा के दिखाते हैं। यहाँ पहले हम इस एंडिंग पॉइंट पर लगाते हैं। जो इसका जो सॉलिड वाला जो पार्ट है, ये इसको हम लगा देंगे इधर। तो इसे लगाते हैं, इसको थोड़ा सा ओपन करके हम इसे यहाँ लगाते हैं। देन रोल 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 एंड देन इट्स कंप्लीट। सो आप देख सकते हैं ये कंप्लीट हो चुकी है प्रोसेस, कंप्लीट तरीके से अच्छे से लग चुका है। अब आप देख लीजिए, ये बिल्कुल भी मुड़ेगी, पर यहाँ तक ही मुड़ेगी। ये चीज़ बिल्कुल नहीं मुड़ेगी, तो ब्रेकेज होने के कोई चांसेस नहीं है। और हम इसे यूज़ कर लेते हैं। इसका भी ये सॉलिड वाला पार्ट इधर आएगा। काफ़ी सेटिस्फाइंग है इसको लगाना। और ये भी अच्छी तरीके से लग चुका है। तो हमारी चार्जिंग केबल अच्छे से प्रोटेक्ट हो चुकी है। अब हमें कोई डर नहीं कि हमें चार्जिंग केबल अच्छे से रखनी है, तो काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। अभी मेरे पास ज़रूरत है तो मैं इसे कहीं किसी और केबल में यूज़ करूँगा। आप इसे अपने मार्केट में कहीं किसी शॉप पर मिल जाता है एक्सेसरीज पे, आप भी इसे ले सकते हैं। और अगर आपको ये सॉल्यूशन आपको पसंद आया हो और आपको हेल्प मिली हो, तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और अपने फ्रेंड्स पर शेयर करना। और कमेंट को आप अच्छे से कमेंट में किया करो, और चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर दो। सो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो बाय।